नंबर 1, रात को सोने से पहले गर्म दूध में आधा चम्मच सौंफ का पाउडर मिलाकर पीने से शारीरिक दर्द कम होते हैं। नंबर 2, खांसी और जुकाम से छुटकारा पाने के लिए शहद में थोड़ी किशमिश मिलाकर खाएं। इससे खांसी और जुकाम तुरंत ठीक हो जाते हैं। नंबर 3, संतरे का रस, काली मिर्च और नमक मिलाकर पीने से आपकी नजर की कमजोरी दूर हो सकती है। नंबर 4, नमक दही में तुलसी का रस मिलाकर खाने से वजन तेजी से घटता है और त्वचा में चमक आती है।